तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैदिकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतंजलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि। मुझे पूछना था पंडित जी कि मेरा है ना लड़का 5 साल का है जी और उसको सर्दी बहुत रहती है मतलब, जी। तो उसके बारे में पूछना था मतलब हाँ, immunity मैं power आपको बहुत कम है देखिए उसका। मेरी बात सुन लीजिए, बच्चा ठीक हो हाँ। जाएगा। 5 वर्ष के बच्चे के लिए एक तो आप जैसा अभी सर्दी का मौसम शुरू हो गया है, आप कहाँ रहते हैं? हाँ, मैं पांचमल डिस्ट्रिक्ट बड़वानी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में रहते हैं। तो आप जैसे अभी सर्दी का मौसम शुरू हो गया है, 5 वर्ष का बच्चा है, तो आप ये प्रयास करिए कि उसको सर्दी में कम से कम प्रतिदिन मालिश कर लें। मालिश के लिए बहुत ही अच्छा है कि आप हमारा जो तेजस तेल है वो भी बहुत बेहतरीन है। बादाम रोगन और तेजस तेल को मिला करके उसके शरीर में एक तो मालिश करें। सर्दी में बड़ों को भी मालिश करना चाहिए स्नान से पहले, कम से कम सप्ताह में 1-2 बार, यदि प्रतिदिन आप कर सके तो कर लें। पर छोटे बच्चों के लिए प्रयास करिए कि जितने अधिक मालिश आप कर सकते हैं आप ज़रूर मालिश करिए। मालिश करने से स्किन भी ठीक होता है और इसके अतिरिक्त तो रोग प्रतिरोधक क्षमता, बॉडी का जो रेजिस्टेंस पावर है वो बढ़ता है, उससे शारीरिक क्षमताएँ बढ़ती हैं, बहुत ज़रूरी है। इसका अतिरिक्त बच्चे को पानी जैसा आप दें तो उबला हुआ पानी ही दें, आप ठंडा पानी या बिना उबला हुआ पानी कतई भी मत दीजिए। औषधि के रूप में आयुर्वेद में बहुत ही सरल उपाय मैं आपको बता देता हूँ। सीतोपलादी चूर्ण आपको पतंजलि के चिकित्सालय में, आरोग्य केंद्र में सब जगह मिल जाएगा। आप लिख लीजिए जो मैं बता रहा हूँ। करीबन आप 25 ग्राम, हाँ 25 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण, 10 ग्राम त्रिकुटा चूर्ण, इसको मिला करके इसमें थोड़ा सा आप 5 ग्राम मिला दीजिए गोदंती भस्म। हाँ, इन तीनों को मिला करके 5 साल का जैसा आपका बच्चा है तो लगभग आप इसकी बना दीजिए 30 पुड़िया बना लीजिए। 30 पुड़िया बना करके जब तक ज़्यादा परेशानी है 3 बार दे दीजिए, कम हो जाए तो 2 बार कर दीजिए। यदि इसको आप, ये तो हो गया औषधि के रूप में। एक हमारी औषधि है श्वासारी तरल, ये सर्दी के लिए भी, जुकाम के लिए भी, खांसी के लिए भी, बलगम के लिए भी, वो बहुत ही अद्भुत है। हम लोगों ने इसके ऊपर बहुत सारे परीक्षण किए हैं और बहुत निरापद है। उसमें 1 चम्मच दवाई बहुत मीठी है, उसमें थोड़ा गर्म पानी मिला करके, पीने लायक गर्म पानी, तो बच्चों को पिला दीजिए। दिन में 2 बार इसको पिला दीजिए। ये तो औषधि का कार्य हो गया। इसके अतिरिक्त जैसे हमारा पतंजलि का दिव्य धारा है या बाम है, पतंजलि बाम, तो छोटे बच्चों को डायरेक्ट स्किन पर ज़्यादा मत लगाइए। उसको ऐसा कर सकते हैं आप, किसी टिश्यू पेपर पर या रुमाल में या हैंकी में जैसा आप ले करके हल्का सा उसमें लगा करके बच्चे को बोलिए, सूंघता रहेगा, वो थोड़ा सूंघेगा और हल्के हाथों से आप थोड़ा सा लगा देंगे। इतना उपाय करेंगे। और खाने के लिए च्यवनप्राश, पतंजलि का च्यवनप्राश, बच्चे की जितनी इच्छा हो, दिन में 1-2 चम्मच वो च्यवनप्राश आराम से खा सकता है, आप इसको दीजिए। और दूध में आप या तो बादाम रोगन डाल के दे दीजिएगा या तो बादाम पाक डाल के दे दें दूध के लिए। इतना ध्यान रख लीजिए, इतना करेंगे बच्चा बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा थोड़े से दिनों में। और मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा, स्वस्थ ही नहीं होगा, मानसिक रूप से भी, शारीरिक रूप से भी बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा। मेरी शुभकामनाएं हैं, आप इसको करिए।